गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज हमारा जो ब्लॉग है पहला ब्लॉग है और आज हम जाने वाले हैं। हमारी जो डेस्टिनेशन है वो है ओरछा। हम स्टार्ट कर रहे हैं ग्वालियर से और ये आगे हमारे ड्राइवर साहब देखिए। तो हम बुलेट से जा रहे हैं अभी और बाकी फ्रेंड्स भी हैं वो कार से हैं। तो हम बाइक से मज़े लेंगे मौसम के, सर्दी बढ़िया है बस। तो चलिए आगे के सीन आगे दिखाते हैं। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं। ये हमारा डेस्टिनेशन था बेतवा रिट्रीट ओरछा। इधर साइड का आपका व्यू दिखा देते हैं। यहाँ पे ये देखो साइड में जो व्यू है बढ़िया रिवर व्यू है। बेतवा नदी है उसका व्यू है सामने। आइए मैं आपको पूरा व्यू दिखा देता हूँ एक बार अच्छे से। सामने नदी है, एक घाट है यहाँ पे, ये सारे घाट हैं। अब बाकी रूम में एंटर करेंगे तब रूम की वीडियो बनाएंगे। तो चलते हैं रूम में।